अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि तुम देख सकते हो आज का व्लॉग यहीं से करते हैं स्टार्ट। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर दो, ठीक है ना। ठीक है, आज देख सकते हो मैं सुबह ही सुबह तैयार हो गया हूँ। सुबह के तकरीबन 8 बज रहे हैं और रात में सोया भी नहीं हूँ। तकरीबन रात 5 बजे सोया हूँ, घंटा 1.5 फिर अभी उठ के नमाज़ पढ़ी है। नमाज के बाद तैयार हो गया हूँ। यूनिवर्सिटी आज मैं नहीं जा रहा क्योंकि हंजला नहीं है मेरा दोस्त, उसका लेना है हमने गेमिंग पीसी। वो है भोला सा है बेचारा, उसको पता नहीं लगता, दिमाग सटका हुआ थोड़ा सा ना, दिमाग से ना थोड़ा सा फारिग है। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। इसलिए उसका लेना है पीसी, उसके साथ जा रहा हूँ मैं। मुझे बहुत पता है, तुम्हारे भाई को बहुत आता है। अच्छा अबू चलो चलते हैं, अभी अबू के पास चलते हैं। जल्दी से चाय वगैरह बना दो, फिर मैं निकल रहा हूँ। हंजला भी आ रहा है, उसको मैंने ना लोधरा से वो निकल पड़ा है, उसको अड्डे से उठाना है मैंने। क्या हुआ है, कहाँ चलूं? पपी दो, चलो। ये सब क्या देखना पड़ रहा है यार, ये चाय भी हमारी रेडी पड़ी। क्या हुआ है आपको, क्या हो गया है? चीज लेनी है, चलो यार थोड़ी सी चाय पी लो, इसके चीज भी लगा के आता हूँ। नाइस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या लेना है, क्या चीज लेनी है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। क्यों ना चीज दिलवा ना। हाँ ये लेना, चलो। दुकान में काफी सारी चीजें देख के बिगड़ गया। पूरा डब्बा लेना, 10 रुपए में पूरा डब्बा लेगा। और दुकान में 10 रुपए लेके घुसता है और वापस पे 30 रुपए की 40 रुपए की चीज लेके आ रहा होता है। जलवा है हमारा। ये मुझे दे दो। गुस्ताखी हो गई, गलती हो गई, माफ कर दो बस। चल बस। अब ये लॉलीपॉप की शक्ल देखो जरा, मसन दिखाओ जरा, एक सेकंड दिखाओ, दिखाओ तो सही। देखो लॉलीपॉप देखो जरा, ये किस चीज से रिजेंबल करता है। तो मेरे दोस्त हंजला का फोन आया, वो ना अली के पास, मेरा दूसरा जो दोस्त है ना उसके हॉस्टल पहुंच चुका है। ये बगाटी खड़े हैं, हम भी निकलते हैं फिर वहीं, और क्या। चलो, ये इसको पता लग गया, खुशबू आ गया मैं किसका जा रहा हूँ। पीछे यूनिवर्सिटी जाके भी लेक्चर ही लेता, आज इतनी यूनिवर्सिटी की मुंह जाइए, घर बैठ के यूनिवर्सिटी के कपड़े पहन के जाता मैं। घर बैठ ले लिया तूने। ये बता, इतना बड़ा बना था ना। इसको कैसे दो मेरे पास डिटॉल। ठीक है, तो डिटॉल नहीं है मेरे पास। ठीक है जिस मैं क्या करूं इसका, मुझे कवर कर रहा है भाई। नहीं कवर कर रहा है। खुद पता, इधर तक बला नहीं था ना। यार तो ये बता, मुझे ये बता मैं क्या करूं इसका। मैं एक काम कर, सरसों का तेल लगा के उल्टा लेट। कहां से दिलवा के? यार तू इसको ना कैसे साफ करूं? वो नहीं, बात की मुझे बात बता, है। ये बता इसको मैं क्या करूं। अरे क्या हो गया? ये बता 5 मिनट का बोल के खड़ाता है। ये ऐसे ही करता है। मैं कसम से तैयार होके बैठा था, मैं तैयार होके बैठा। 40 मिनट का बोला है। ठीक है, अब रुक जाओ, आधा घंटा हो गया। ये बता तू तैयार ये बता तू लिया तो लिया कैसे? कवर कर रहा है। मैंने भले के साथ खेलना होता है। मैं कहता तू यूनिवर्सिटी जा आज। जा रहा है जा रहे भाई, अकेले किताबें चाट रहे मैं। तेरी बाइक ही लेके जाऊंगा। भाई ठीक है, समझ रहा है। वाह भाई वाह। ऑर्डर किसका है? अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। आ चुका गरम पराठे हैं और जैसे गरम छोले हैं, जल्दी से इनको फनान करते हैं। शुरू कर ले। तू क्या देख रहा है? मुंह शर्माएगा तो मुंह देखते रहेगा ये ऐसे चले मारेगा। अच्छा। Approximately 10 hours later. यार दोस्त के हॉस्टल आके सो गया था मैं। सारा रात एडिटिंग करता हूँ ना, इसलिए ना यहीं आके ऐसे कंधा से लगाया, वही मुझे नींद आएगी। तो अभी आँख खुली है, तकरीबन मगरिब के टाइम आँख खुली है। और पीसी वाले को फ़ोन किया, उसने कहा कि भाई 15-20 मिनट तक आ जाओ हमारे पास। अभी निकल रहे हैं, दोस्त मेरा भी रेडी खड़ा है। मेरा भाई है, उसको कुछ ज़्यादा ही पता है पीसी के बारे में ना। पहले घर जाएंगे, उसको उठाएंगे, उसको उठा के ना फिर जाएंगे ट्रेड सेंटर पीसी लेने। फिर निकलते हैं, फिर ये भी रेडी हुआ खड़ा है। चलो फिर आ जाओ। क्या चाहिए? भिरा आया हूँ कुछ आने घर में। चलो यार निकलते हैं, आ जाओ। पहुंच चुके हैं। यहाँ देखो हर जगह पीसी पड़े हैं। ये देखो ये पीसी, हर जगह पीसी इतने पीसी पड़े हैं कि बंदा बस पीसीओ की गहराइयों में घुस जाए।
इधर हमने कहाँ से लेना? हाशमी वाले से चलते हैं। फिर ये देखो ओए भंडार पड़ा है पीसीओ का। तोबा तोबा। और क्या दे दो? 100 वाली। हाँ 100 वाली। और इससे सस्ती है कोई? नहीं। 200 वाली ये दे दो। और एक माउस पैड दे दो, एक कीबोर्ड दे दो, और एक वीजे केबल दे दो, और एक कन्वर्टर दे दो। ये व्लॉगिंग वगैरह के लिए माउस पैड कोई अच्छा सा दो यार, वो जो प्लेन नहीं होता ऐसे चौरस में होता है जो, वो वाला दो। हाँ ये पड़ा, यही दे दो। एक वीजे केबल दे दो, वो ब्लू वाली। कीबोर्ड कितने वाला? 900 वाला, 800 वाला? नहीं सस्ता कीबोर्ड हो यार, ऐसे 200-400 वाला चले। सबसे कम जो है 700 रुपए का है जी। चीटिंग करता है तू। कीबोर्ड तो कहीं से सस्ता मिल ही नहीं रहा, तकरीबन 1000 से कम का कहीं से कीबोर्ड ही नहीं मिल रहा। जो कीबोर्ड हम मेरे ज़माने में तकरीबन 50 का 100 का कीबोर्ड लेते रहे, वो यहाँ से मिल ही नहीं रहा। अब यहाँ किसी और जगह से पता करते हैं कीबोर्ड। मैं अपने ज़माने में 50-50, 100 के कीबोर्ड लेके जाता रहेगा यार। 75 रुपए का पेट्रोल लीटर डलवाते थे। चलो सस्ते सस्ता कितने का मिल जाएगा यार? रिया तो रिया 600 रुपए का लग जाएगा। सस्ता मिल जाएगा 600 रुपए का। नहीं है इतना, तो मेरे पास पैसे भी नहीं है। ये मैं गरीब 2.0 ऐसे तो नहीं करो। एक ये 500 है यार, 500 में क्या इतना यार। प्लाजा से ना ये जो छोटा मोटा सामान होता है ना, देखो ये एलसीडी लेके आए थे, और जो लीड वगैरह होते कीबोर्ड वगैरह वो लेके आए थे। और जो था ना मेन पीसी जो मदरबोर्ड था ना, वो लेके नहीं आए थे। जो कंप्यूटर की हंसी क्यों आ रही है यार मुझे जो मेन पीसी था ना मदरबोर्ड, वो कंप्यूटर वाला खुद आ गया हमारे घर। वो कहता है 8 बजे आने वाला था, वो 8 बजे आने वाला था, अब 11 बज गए। अभी 11 बज गया और वो आया भी नहीं है। और ये 8 बजे का जूतियां पहन के बैठा है कि वो अभी आया। वो अभी तक नहीं आया। ये 8 बजे का उसका इंतजार कर रहा, अभी रात के 12 बजने वाले हैं, ये बैठा है। पीसी वाला से क्या कहता है? पीसी वाला कहता है एलपीसी। अभी हम यहाँ बैठे दोस्त के हॉस्टल में, यहाँ वो आएगा पीसी वाला, हमें पीसी चेक करवाएगा, घर आके पीसी देके जाएगा। दुकान से पीसी लेके घर आके दुकान से पीसी लेने गया, दुकान वाला हमें आ गया हमारे हॉस्टल में पीसी देके जाएगा, वो चेक भी करवा के देके जाएगा। प्रोटोकॉल है भाई। मुझे का टॉपिक कराई है, वो अभी आएगा फिर। अंदर की शक्ल दिखा बड़ा, मुझे तो बड़ा तरस आ रहा है। बार बार मोबाइल को देख रहा है, अभी उसकी कॉल आएगी, अभी उसकी कॉल आएगी, अभी उसकी कॉल आएगी। हमें तो उसको भी हाथ नहीं लगाने दे रहा एलसीडी को। ये देखना, अभी देखना करंट लगेगा इसको। उई वो देख पाँव लगा दी। कह रहा कि वो काट रहा है, देख काट रहा है। अभी इसलिए ज्यादा कुछ नहीं कह रहा क्योंकि कल आया पड़ा होगा कारनामा, इसलिए कुछ नहीं कह रहा। पहले वो आएगा ना, उसको आगे लिटा आगे पर चढ़ जाना। पीसी वाले को यही बिस्तरे में लिटा देंगे पहले तो। उल्लू का बटा तेल भी रख। कॉल करते रहा कंप्यूटर वाले, कॉल करते रहा उसको। लाउड स्पीकर उनसे। नंबर भी बंद कर दिया उसने। चाहता क्या है यार, उसका इंतजार कर रहे हैं पीसी वाले का, वो आएगा वक्त, फिर आपको वो वक्त आएगा, फिर आपको उस वक्त से मिलवाऊंगा मैं। जलवा है हमारा। 2 hours later. जोन सी गाली दिमाग में आ रही है ना, दे दे जोन सी गाली दिमाग में आ रही है। एक बार हाथ में आ जाए साले को बम से उड़ा दूंगा। अब इसका पीसी कलर चेक कर। गेम चलाएं गेम चलाते हैं और गेम चलाएं। GTA 5 खेलते हैं। और GTA 5 खेलें, आजा। और Tekken 7 खेलें। या ही पाल से तुझे मारूं, आजा। यार पीसी का इंतजार कर के ना हमारे हो गया था सर में दर्द, वो पीसी वाला है ही नहीं है। अब यहाँ रात के 2 बजे होटल पे हैं, कोई चाय वगैरह पीने के लिए। Nice. तो खैर चाय वगैरह भी पीते हैं, सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया है। तो व्लॉग को भी कर बोला भी नहीं जा रहा। व्लॉग को भी करो यहीं पर एंड, लाइक सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। जो है ना पीसी की स्पेसिफिकेशन वो मैं नेक्स्ट व्लॉग में बताऊँगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं कल, अल्लाह हाफिज़।